दुनिया के 5 सबसे सुंदर पक्षी जिसे एक बार देखने के बाद लोग देखते ही रह जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दुनिया के 5 सबसे सुंदर पक्षी के बारे में। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल फैक्टिफ्लाई हिंदी पर। अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना पसंद करते हो तो हमारे चैनल फैक्टिफ्लाई हिंदी को सब्सक्राइब करके बगल में आई नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा। नंबर 1 पर है कॉक ऑफ द रॉक। ये पक्षी अमेज़न के जंगल में पाया जाता है। इस पक्षी का खास बात यह है कि ये दिखने में काफ़ी सुंदर दिखाई पड़ती है। इसका पंख ब्राइट ऑरेंज कलर का होता है। इसकी खास बात यह है कि इसकी चोंच में डूबती हुई सूरज का प्रतीक या शिखा बना होता है, जो कि इसे दुनिया के सभी पक्षियों से अलग बनाता है। इसका पिछला हिस्सा ब्लैक और व्हाइट से सजा होता है। ये पक्षी ज़्यादातर शांत रहती है और इंसानों से दूर रहना पसंद करती है। नंबर 2 पर है ब्लैक क्राउस। ये पक्षी दुनिया भर के सभी पक्षियों से ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाली पक्षी है। इस पक्षी का चोंच का ऊपरी हिस्सा 2 भागों में बटा हुआ होता है, जिसे देखने में काफ़ी सुंदर दिखाई पड़ती है, जो इसे और भी अलग बना देती है। इसकी आवाज़ बहुत ही लाउड होती है और सुनने में बहुत ही मधुर लगती है। ये पक्षी ज़्यादातर यूरोप में पाया जाता है। नंबर 3 कैसोवरा। ये पक्षी होते हुए भी नहीं उड़ सकता, क्योंकि इस पक्षी के वजन बहुत अधिक होता है और ये पक्षी बहुत ही आलसी है, जिस वजह से ये पक्षी उड़ नहीं पाता। यूगेरा के जंगल में पाए जाने वाला ये पक्षी मांसाहारी होते हैं। इस पक्षी के बहुत ही नुकीले और धारदार पैर होते हैं, जिस वजह से ये अपनी शिकार को आसानी से मार सकता है। भले ही ये पक्षी उड़ नहीं सकता, लेकिन जमीन पर 50 किलोमीटर की स्पीड पर दौड़ जरूर लगा सकती है। नंबर 4 नॉर्थर्न ईस्ट करकरा। ये पक्षी बहुत ही साधारण रहती है और देखने में काफ़ी सुंदर दिखाई पड़ती है। ये अमेरिका, क्यूबा और मेक्सिको में पाया जाता है। इसका वजन 1 किलोमीटर तक हो सकता है। इसका वजन 1 किलोमीटर होने के बावजूद यह उड़ नहीं सकता, और अगर इसकी लंबाई की बात करें तो ये 58 सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। और अगर इसकी पंख की बात करें तो इसका पंख 25 सेंटीमीटर फैला सकता है, जिस वजह से ये नॉर्मल पक्षी से ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ सकते हैं। इस पक्षी का चोंच इसे और भी सुंदर बना देती है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के बाद बगल में नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील कुमार। जल्द मिलूंगा एक और नई वीडियो के साथ।